अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं इस वक्त मौजूद हाँ दफ्तर दार-ए-अरकम पब्लिक एलिमेंट्री स्कूल असलांवाला दे, क्योंकि इत्थे मैं एज अ टीचर जड़ा था काफ़ी अरसे तो काम कर रहा। सामने सड़क ते मुरम्मत का काम स्टार्ट है। मैं आख्या चलो अपने चैनल वास्ते एक वीडियो शूट करके ना तो थानू दिखावा कि चलो कुछ इलाके दी ना इलाके के जोड़े वडेरे उन्होंने गैरत आई सरबराहान ते सड़क ते काम स्टार्ट हो गए, क्योंकि बड़ी यार परेशानी बनी हुई आई। सड़क की हालत बहुत माड़ी आई। तो मैं तो डेली था वहाँ ना, ये देखो ये ठीक है। अगे लोकल टप के बात उत्ते बजरी वाले होने ते फिर तो ये उत्ते वालियां बहुत जल्दी पटी हुई। वीडियो लाइक के चैनल में जरूर सब्सक्राइब करना है। थैंक्स फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। ते बर्फ वाला ठंडा पानी कूलर ही दस्तियाब है, जो कैं पीना तो मेरे को आके पी सकते हैं। ये देखो।